हेलो गाइस, आज आपका फिर से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल। हम आपके सामने लेके आए हैं BMW आमरस, जिसके अंदर आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगी। यहाँ पे 4 पोर्ट्स पीछे और 2 आगे बैठने वालों के लिए और ये पीछे बैठने वालों के लिए। ये आपको ग्लास सेंसर मिल जाएगा इसके अंदर, आराम से आपकी बॉटल या ग्लास भी सामने आ जाएगा। ये BMW आमरस कैसे है ये, और हम ये अभी आर्टिका 2020 में इंस्टॉल कर रहे हैं। ये इस तरीके से खुलता है, इसके अंदर का देखिए आप, ये इस तरीके से खुलेगा और इसी तरीके से ईजिली ये पुश करके और बंद हो जाएगा। तो हम ये आर्टिका में इंस्टॉल करने जा रहे हैं और इंस्टॉल करने के बाद आपको बताएंगे कैसा लगता है और कितना कंफर्ट है। अभी रुक जाओ जरा।